शुभ सकाळ आज 19 अगस्ट सोमवार चलतु जानिबा देश विदेशर 30टी बड़ खबर मात्र 10 मिनिट रे। जदि एपर्यंत आपण माने वीडियो को लाइक करी नाहंती वीडियो को लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब करी कमेंट माध्यम रे जणांतु आपण माने आम वीडियो केउ जिल्लारू देखुचंती। महाप्रभु भक्तों पाई खुशी खबर एणिकी श्रीमंदिर रे मिलिबो मागणा अबड़ा। श्रीमंदिर रे प्रत्येक दिन लक्षेरु 2.5 लाख भक्तों को प्रसाद मिलिबो। आईन मंत्री पृथ्वीराज हरिचंदन एही बड़ बयान जारी करिसंती। एही खबर भक्त मानक पाई खुशी खबर। महाप्रभु को दर्शन करिबा परे सेमाने शांति रे बसी मागणा रे अबड़ा सेवन करि परिबे। गणेश पूजा बाजिबनी डीजे पुष्पांजलि समय हेबो निशा मुक्ति शपथ। चलित वर्ष गणेश पूजा डीजे बाजिबनी एवं एहा उपरे बैन लगाइबाकू प्रस्तुति बैठक रे निष्पत्ति होईछि। एनेई पुलिस कमिशनर संजीव पंडा सूचना दैछंती। एहा सहित पुष्पांजलि समय निशा मुक्ति शपथ करिवे पूजक। सेहीपरि जोर जबरदस्त चांदा आदाय करिबा पई मध्य बारण करा जाईछि। आसंता 20 तारिख जाए लघुचाप प्रभाव रे प्रबलरू अति प्रबल वर्षा हेबा संभावना रहिछि। एथिपाई 14 जिल्लार जिलापालंकु अलर्ट करिसंती स्वतंत्र रिलीफ कमिशनर। एही 14 जिला हेउछि अनुगुल, बरगड़, बालेश्वर, भद्रक, कटक, ढेंकानाल, देवगड़, जगतसिंहपुर, झारसुगुड़ा, केन्द्रापड़ा, केउझर, मयूरभंज, संबलपुर और सुंदरगढ़। वर्षा जोगु अचानक पानी माड़ी आसीपारे एवं जलबंदी स्थिति हेबा संभावना रहिछि। पहाड़िया अंचल रे माटी अतडा खसिबार आशंका थिबारु सजाग रहिबाकू निर्देश दिया जाइछि। रत्न भंडाररू बाक्स और आलमीरा स्थानांतर पाई सरकारी अनुमति मिल सारी। खूब शीघ्र रत्न भंडार मरामती सांगकू अलंकार गणति मणति प्रक्रिया आरंभ हेबो। रत्न भंडारर स्थिति अनुध्यान पाई जीपीआरएस सर्वे सह अत्याधुनिक वैषयिक ज्ञानकौशल प्रयोग कराजिबो बोली आईन मंत्री पृथ्वीराज हरिचंदन कहिसंती। ओडिशा रे आलू संकट दूर पाई सरकार बड़ पदक्षेप नैथिबा सूचना देइछंती। उत्तर प्रदेश रु ट्रेन रे आलू आसीबो बोली खाद्य जोगाण मंत्री कृष्ण पात्र कहिसंती। 2टी ट्रेन रे आलू आनिबाकू सरकार योजना करुछंती। एनेई रेलवे मंत्री सह जोगाजोग चलीछि बोली पात्र कहिसंती। सूचना योग्य पूर्वरु राज्य रे आलू दर हुहु होई बढ़ुथिला। कटक, भुवनेश्वर, ब्रह्मपुर, बालेश्वर, संबलपुर सबुठी आलू दर 50 टंका टपी जाइथिला। राज्य रे नुआ सरकार एक बड़ पदक्षेप नैछंती। राज्य रे स्थापन हेबाकू जाउछि एक ग्रीन शिप रिसाइक्लिंग शिल्प पार्क। एही शिल्प पार्क स्थापन हेले राज्य रे 20,000 प्रत्यक्ष नियुक्ति और 50,000 परोक्ष नियुक्ति एहीपरि भावे मोट 70,000 नियुक्ति सृष्टि हेबो। एही जहाज पुनर्चक्रण पार्क स्थापन नेई नेपच्यून्स नामक एक जहाज निर्माणकारी संस्था पक्षरु राज्य सरकार को प्रस्ताव दिया जाइछि। राज्य सरकार तरफ आसी एक बड़ अपडेट। राज्यर समस्त कॉलेज रे युक्त 2 और युक्त 3 डिग्री अलगा हेबो। मालकानगिरी रे आयोजित जिला स्तरीय स्वाधीनता दिवस अवसर रे राज्य उच्च शिक्षा मंत्री सूर्यवंशी सूरज एनेई एक बड़ घोषणा करिसंती। युक्त 3 शिक्षार मान वृद्धि लागि एहा निहाती जरूरी होई पड़िछि। राज्य सरकार एथिपाई आवश्यक जागा और भित्तिभूमि जोगाई देबे बोली उच्च शिक्षा मंत्री सूचना देइछंती। चाकरी क्षेत्र में संरक्षण को नहीं ओडिशा हाईकोर्ट एक गुरुत्वपूर्ण राय सुनाइछंती। अणसंरक्षित पदरे जड़े संरक्षित वर्गर योग्य प्रार्थी नियुक्ति पाई परिबे। अणसंरक्षित पद कौनसी निर्दिष्ट वर्गों पई संरक्षित नुहे बोली कोर्ट कहिसंती। दक्षता, योग्यता और वरिष्ठता भित्तिरे जड़े संरक्षित वर्गर प्रार्थी अणसंरक्षित पदरे नियुक्ति किंबा प्रमोशन पाई परिबे। राज्यर 6टी जिले में वज्रपात घटी 9 जनक मृत्यु होइथिबा बेले अनेक लोक आहत होइछंती। मुख्यमंत्री श्री मोहन चरण माझी एही घटनारे गभीर दुख प्रकाश करिबा सहित सेमानक परिवार वर्गों प्रति समवेदना प्रकाश करिछंती। वज्रपात जोगु मृत्युवरण करिथिबा प्रत्येक मृत व्यक्तिଙ୍କ निकटतम आत्मीयों को 4 लाख टंका लेखाए अनुकंपामूलक सहायता प्रदान करिबाकू मुख्यमंत्री निर्देश दैछंती। पांडियान को हेलिकॉप्टर बुला घटना रे हेबो कार्यानुष्ठान। व्यक्तिगत कार्य रे हेलिकॉप्टर रे बुलिबाकू नै तदंत चलीछि। खूब शीघ्र न्याय आसीबो बोली कहिसंती परिवहन मंत्री विभूति जेना। जहा लोकंक मन रे संदेह अछि ताहा सत होई पारे। अपेक्षा करंतु पांडियान को ऊपर सरकार दृढ़ कार्यानुष्ठान नेबाकू जाउछंती। जणे सचिव स्तरीय व्यक्ति काहा अनुमति रे हेलिकॉप्टर रे ग्रस्त करिथिले बोली प्रश्न करिछि बीजेपी सरकार। तेनु एनै तदंत करा जाई आवश्यक कार्यानुष्ठान नियाजिबो बोली मंत्री कहिसंती।
हेले केतेबेले बांधिबे राखी कौन रही राखी बांधिबार शुभ मुहूर्त ज्योतिर्विदों अनुसार 19 अगस्ट श्रावण पूर्णिमा दिन भोर 3:04 पूर्णिमा तिथि आरंभ हेबो आउ एहा राति 11:55 जाए रहिबो। तेबे सूर्योदय पूर्वरु ही भद्रार छाया रहिबो जहार समाप्त 1:29 रे हेबो। एही भद्रा काल रे साधारण भावे राखी बांधिबाकू बारण करा जाए कारण भद्रा काल रे राखी बांधिबाकू अशुभ गणना करा जाए। आज दिन 1:32 परे आपण निज भाई को राखी पिंधाई पारिबे कारण सेतेबेलकू एही भद्रा समाप्त होइजिबो। राखी बांधिबा पाई दिन 1:32 रु संध्या 7टा मध्यरे सबुठारु शुभ मुहूर्त। भगवान पाइलेनी भक्तों दान नष्ट होई गला 10,000 क्विंटाल अर्पण चाउल ट्रक जोगे बाहर को निया जाउछि बस्ता बस्ता चाउल। श्रीमंदिर परिक्रमा प्रकल्प पूर्वरु सारा ओडिशारू संग्रह होइथिला अर्पण चाउल 14,000 क्विंटाल अर्पण चाउल संग्रह होइथिला सेथिरु 4,000 क्विंटाल चाउल व्यवहार होइछि बळका 10,000 क्विंटाल चाउल नष्ट होई जाइछि। सेही चाउल रे आउ भोग लागि होई परिबो नाही। झारखंड राजनीति रे हट चमट झारखंड मुक्ति मोर्चा छाड़ी बीजेपी रे सामिल हेबा नै चर्चा भितरे दिल्ली रे पहुंचिले पूर्वतन मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन। तांको सह 3 विधायक मध्य रहिछंती। झारखंड रे किछि दिन परे विधानसभा निर्वाचन हेबाकू थिबा बेले दिल्ली रे सोरेन को उपस्थिति हट चमट बढ़ाइछि। पूर्वतन मुख्यमंत्री तथा जेएमएम नेता चंपाई सोरेन बीजेपी रे जोग देबे बोली चर्चा हेउछि। कांग्रेस रे उठिला ओडिया अस्मिता प्रसंग अण ओडिया तथा प्रभारी अजय कुमार को कमिटीर अध्यक्ष करबा नै असंतोष झाड़िले पंचानन कानूनगो कहिसंती ओडिया अस्मिता कथा कुहा जाउछि हेले कमिटी अध्यक्ष पाई सारा राज्य रे ओडिशा कांग्रेस को ओडिया नेता मिलिले नाही। दुर्भाग्यर कथा जणे अण ओडिया लोक कमिटीर अध्यक्ष होइछंती। महिला मानकू दियाजिबनी नाइट ड्यूटी सरकार देले निर्देश। कोलकाता सरकार महिला सुरक्षा को नहीं अनेक नियम रे परिवर्तन करने सह किछि निर्देश जारी करने जाउछंती। कोलकाता रे महिला डाक्टरों दुष्कर्म एवं हत्याकांड परे ममता सरकार निर्देश देइछंती जे वर्तमान हॉस्पिटल रे राति रे महिला माने ड्यूटी रे रहिबेनी। महिला स्टाफ को रातिर ड्यूटी रे प्रतिबंधक लगा जाइछि। एहा व्यतीत आहुरी अनेक परिवर्तन को नहीं चर्चा चलीछि। कांग्रेस को लागिबो बड़ झटका कारण तेलंगानार मुख्यमंत्री अर्थात रेवंत रेड्डी खूब शीघ्र भारतीय जनता पार्टी रे जोग देबाकू जाउछंती। एही भली चांचल्यकर खुलासा परे जातीय राजनीति रे चहल पड़िछि। खोद कांग्रेस रो हेवीवेट नेता मध्य एने संदेह घेर रे अछंती। एही भली चांचल्यकर खुलासा करिसंती बीआरएस रो कार्यकारी अध्यक्ष केटी रामा राव। एने रेवंत खोद प्रधानमंत्री को भेटी कथा होइछंती बोली से कहिछंती आउ से खूब शीघ्र भाजपा रे जोग देबे बोली मध्य आश्वासना देइछंती। गृह मंत्रालयर बड़ निष्पत्ति समस्त राज्यर आईन श्रृंखला संपर्कित रिपोर्ट पठाइबाकू निर्देश। नूतन आदेश अनुजाई समस्त राज्य को प्रति 2 घंटारे एहार आईन श्रृंखला संपर्कित सूचना गृह मंत्रालय को देबाकू हेबो। एहा सह समस्त राज्य रे विरोध प्रदर्शन को दृष्टि रखी राज्य पुलिस बाहिनी को राज्यर आईन श्रृंखला व्यवस्था उपरे कड़ा नजर रखिबा पाई निर्देश दिया जाइछि। गोल्ड मेडल हराइबा परे बड़ निष्पत्ति नेले नीरज। आहत परे भी खेलिबे टूर्नामेंट। तेबे गोल्ड मेडल हराइबा परे से एक बड़ निष्पत्ति नेइछंती। ओलंपिक्स परे से जंत्रणा रे थिबा नै सूचना देइथिले। एहा सहित आहत परे भी से 22 अगस्त रे लुसानेर रे अनुष्ठित हेबाकू थिबा डायमंड लीग प्रतियोगिता रे अंशग्रहण करिवे बोली घोषणा करिसंती। एबे विश्वर अनेक देश रे मंकी पॉक्स भूताणुर भय व्यापीछि। प्रथमे आफ्रिका परे स्वीडेन आउ एबे पड़ोसी देश पाकिस्तान रे घातक मंकी पॉक्स संक्रमण सामना को आसीछि। दुबईरू पाकिस्तान फेरुथिबा यात्रींक ठारे देखा देइछि एही भूताणु। एथिपाई एबे भारत पाई मध्य सतर्क घंटी बाजिबा आरंभ होइछि। तेबे एही रोग भारत उपरे की प्रभाव पकाइबो से नै विशेषज्ञ माने चेतावनी देइछंती। मंकी पॉक्स एपर्यंत 70टी देश रे व्यापी सारिछि। विश्वर 15टी देश रे ताजा संक्रमण देखा देइछि।
କୃଷକଙ୍କୁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ କିଷାନ ସମ୍ମାନ ନିଧି ଯୋଜନାରେ 17ତମ କିସ୍ତି ଜାରି କରିସାରିଛନ୍ତି। କୃଷକଙ୍କୁ ବର୍ତ୍ତମାନ 18ତମ କିସ୍ତିର ଅପେକ୍ଷା ରହିଛି। ଭାରତ ସରକାର ଲାଭାର୍ଥୀ କୃଷକଙ୍କୁ ବାର୍ଷିକ 6,000 ଟଙ୍କା ଦେଉଛନ୍ତି। ସରକାର 17ଟି କିସ୍ତି ଜାରି କରିସାରିଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ 18ତମ କିସ୍ତିକୁ ସମସ୍ତେ ଅପେକ୍ଷା କରିଛନ୍ତି, ଯାହାକି ଅକ୍ଟୋବର ମାସରେ ମିଳିବ। ବିଜେଡି ତାହାର ନୂଆ ବିଧାୟକଙ୍କୁ ଅଲଗା ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ଦେବ। ସରକାରୀ ସ୍ତରରେ ଆୟୋଜିତ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣକୁ ଦଳ ବର୍ଜନ କରିଛି। ଗତକାଲି ବିଧାନସଭାରେ ଏହି ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ଶିବିର ଆୟୋଜନ କରାଯାଇଥିଲା। ହେଲେ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଡକାଯାଉଥିବା ପ୍ରତିବାଦ କରି ଉଭୟ କଂଗ୍ରେସ ଓ ବିଜେଡି ସେହି ଶିବିରକୁ ବର୍ଜନ କରିଛନ୍ତି। ବର୍ତ୍ତମାନ ବିଜେଡି ଆସନ୍ତା 25 ତାରିଖରେ ଶଙ୍ଖ ଭବନରେ ଏହି ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ଶିବିର କରିବ। ରାଜ୍ୟରେ ବଢୁଛି ଡେଙ୍ଗୁ ରୋଗୀଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା, ଆଉ ରାଜଧାନୀରେ ସ୍ଥିତି ଉଦ୍ବେଗଜନକ। ବିଶେଷ କରି ଭୁବନେଶ୍ୱର ନୀଳାଦ୍ରି ବିହାର ପାଲଟିଛି ଡେଙ୍ଗୁ ଜୋନ୍। କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଜୁଏଲ ଓରାମଙ୍କ ପତ୍ନୀ ଝିଙ୍ଗିଆ ଓରାମଙ୍କର ଡେଙ୍ଗୁରେ ନିଧନ ପରେ ଚିନ୍ତା ବଢ଼ିଛି। ସେପଟେ ସମଗ୍ର ରାଜ୍ୟରେ ଡେଙ୍ଗୁ ରୋଗୀଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା 2,000 ପାଖାପାଖି ଅଛି। ଖୋର୍ଦ୍ଧାରୁ ସର୍ବାଧିକ 500 ପାଖାପାଖି ରୋଗୀ ଅଛନ୍ତି। ଏହା ପଛକୁ ରହିଛନ୍ତି ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ଓ ରାଉରକେଲା ସହର। ବଲାଙ୍ଗୀର ଓ କଟକ ଜନସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ନୀଳକଣ୍ଠ ମିଶ୍ର ଏହି ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ପୁରୀରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେବ ଫୁଡ୍ ଟେଷ୍ଟିଂ ଲାବୋରେଟୋରୀ ବା ଖାଦ୍ୟ ପରୀକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ର। ଏଥି ନିମନ୍ତେ ଶ୍ରୀମନ୍ଦିର ଭିତରେ କିମ୍ବା ନିକଟସ୍ଥ ଅଞ୍ଚଳରେ ସ୍ଥାନ ଦେବାକୁ ଫୁଡ୍ ସେଫ୍ଟି ଆଣ୍ଡ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଅଥରିଟି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ବା FCCAI ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କୁ ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଛି। ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ରରେ ଦେଶ ବିଦେଶର ଯାତ୍ରୀଙ୍କ ସମାଗମ ବଢ଼ିବାରେ ଲାଗିଛି। ପୁରୀକୁ ଆସି ସେମାନେ ଏଠାରେ ମିଳୁଥିବା ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଖାଦ୍ୟ ଖାଉଛନ୍ତି। ବାସି ଓ ନିମ୍ନମାନର ଖାଦ୍ୟ ଖାଇ ସେମାନଙ୍କ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟ ଉପରେ ଏହାର ଖରାପ ପ୍ରଭାବ ପଡୁଛି। ଏହି ସମସ୍ୟାକୁ ଦୂର କରିବା ନିମନ୍ତେ ପୁରୀରେ ଖାଦ୍ୟ ପରୀକ୍ଷା କେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରତିଷ୍ଠା ନିମନ୍ତେ FCCAI ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେଇଛି। ଭାରତୀୟ ବାୟୁସେନା ଏକ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଜାରି କରିଛି। ଏହି ନିଯୁକ୍ତି ମାଧ୍ୟମରେ ଭାରତୀୟ ବାୟୁସେନାରେ ଅଗ୍ନିବୀର, ବାୟୁ ଗୃହରକ୍ଷୀ ଏବଂ ହସ୍ପିଟାଲିଟିର ଅଣଯୁଦ୍ଧ ବିମାନ ପଦବୀ ପୂରଣ ହେବ। ଏନେଇ ଅଫଲାଇନ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଆବେଦନ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଏହି ନିଯୁକ୍ତିରେ କେବଳ ଅବିବାହିତ ପୁରୁଷ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ। 10ମ ପାସ୍ କରିଥିବା ପିଲା ଏହାର ସୁଯୋଗ ନେଇପାରିବେ। ଯୋଗ୍ୟ ଓ ଆଗ୍ରହୀ ପ୍ରାର୍ଥୀମାନେ ଭାରତୀୟ ବାୟୁସେନାର ଅଫିସିଆଲ ୱେବସାଇଟ୍ ଅଗ୍ନିପଥ ବାୟୁ.cdac.in କୁ ଯାଇ ଯାଞ୍ଚ କରିପାରିବେ।